नमस्कार दोस्तों, मैं अतुल शर्मा। आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको अपने गार्डन का लगभग 2 साल पुराना अंजीर का पौधा दिखा रहा हूँ। पिछले 1 साल से इसमें फल नहीं आए, लेकिन अब इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है। मैं इसमें समय-समय पर सभी ज़रूरी पोषक तत्व और जैविक खाद दे रहा हूँ। उम्मीद है कि इस बार यह पौधा मुझे स्वादिष्ट अंजीर ज़रूर देगा। एक और ख़ास बात देखिए, हर साल एक छोटी चिड़िया इस अंजीर के बड़े पत्तों को मोड़कर अपना खूबसूरत घोंसला बनाती है और वहीं अपने बच्चों को पालती है। अगर आप वीडियो ध्यान से देखेंगे तो आपको वह फोल्ड किया हुआ पत्ता ज़रूर दिखाई देगा। अगर आपको पेड़ पौधों और गार्डनिंग से जुड़ी ऐसी ही जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।